मैं मिलवाता हूँ भाई भैया से। ये लग्जरी गाड़ी में सारे डील करते हैं, सारा सामान मिलेगा, BMW, ऑडी, जैगवार, लैंड रोवर वगैरह सारा टोटल सोल्यूशन यहाँ मिलने वाला है भैया की शॉप से। नमस्कार भैया जी। नमस्कार भैया। भैया जी अपना क्या क्या किस चीज में डील करते हो? हम जर्मन में डील करते हैं, जर्मन गाड़ियों का। अच्छा अपना अच्छा, ऑलमोस्ट सारा सारा सोल्यूशन, सारा सारा सोल्यूशन मिल जाता है, सारा अच्छा, सारा सोल्यूशन है। स्पेयर पार्ट्स वगैरह सब सब मिलेगा। सब अच्छा, आप अगर देख कोई ही रहे हो सारा। अच्छा गाड़ी अपने एक्सीडेंट हो पास जाती है तो फिर उसको मंगवा के भी करवा दोगे? सही सारा करवाते हैं, अपना भाई। वर्कशॉप भी है गुड़गांव में। अच्छा अच्छा। और ऑल ओवर इंडिया में अपना सारी सप्लाई देते हैं। अच्छा, कोई भी कोई सामान दिक्कत कहीं भी हो डिलीवर भी करा दोगे? नहीं, डिलीवरी कराते तो हैं। भाई अगर आपको यहाँ की पूरी वीडियो देखनी है तो हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके देख सकते हैं।